Pyaz, onion, mixed vegetables. Let me just put this. No, not like that. Kosana, please. That's Mummy Sweetheart, guys, and I really needed some Pakoray, and my mum very kindly offered to make them for me. So in here is onions and potatoes, small diced potatoes, besan, you might call it gram flour, and you can see you can add in whatever you want. So my mum's put in frozen spinach, frozen mutter, chili, gajar, all frozen in a packet. And then after that I'm just gonna coat it in like a type of batter and then add in all the spices, which I will show you. Well, Mum's gone fancy. Normally we'd go in with hand, now Mum's going in with a wooden spoon. No, मैंने वो करना ना mix. Sorry, Mum ने ना mix करना है, mix. So I just a bit of that. I'd love to show you my niece, but because she's are so cute, but she's not allowed to come on camera. You can just hear her giggling. It's so funny. You can just hear her giggling like a wee boy. It was like So इसमें क्या क्या जा रहा है Mum? नमक. Loon. I'll tell you in English, guys. Salt. So a tablespoon of salt, tablespoon of red chili powder. जीरा, साबुत जीरा, साबुत धनिया, थोड़ी सी हल्दी जिस पर कलर के लिए, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी डालेंगे कुटी हुई मिर्च. Let's crush red chilies. Crushed red chilies, black pepper, turmeric, cumin seeds. Anything else special, Mum, that goes in this? No, करेंगे mix. Just gonna mix it now. Ouch. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਪਾਣੀ ਸਿੱਟੋ ਵਿੱਚ. Sorry. पानी सिट्टो नहीं, बड़े प्यार नाल डालो पानी. फिर अच्छा हुन नहीं वुडन चमचा यूज करना है मिमी. When you've seen, guys, Mom ने सारा नहीं water पाया. You want to put a little bit of water in, just the same as you'd go nata. You just kind of keep putting in as much as you need, just to get the right texture. And if you've not got enough, one you can put in a bit more. But if you put in too much, then uska koi hal nahi hai. Or unless you add in more besan, but it's just to get the right temperature. Mums just know how much to put in by guessing. दोस्तों जब टेम्परेचर सही हो तेल का, फिर तुसी पकौड़ी सिटो इस तरह जिस तरह मैं मॉम कर रही है ना. इसकी हाथ के साथ ना फिर अच्छी नाइस खूबसूरत शेप बनती है. आप देखो क्रिस्पी क्रिस्पी. पूरी भी आ गई दोस्तों. इससे देखो माशाल्लाह मम्मी ने कितना मज़े का बनाया मिक्सचर. इतने माशाल्लाह प्यार से. एक्स्ट्रा स्पेशल इंग्रेडिएंट माई मॉम ने प्यार भी डाला है, जो हम यंग बच्चे से नहीं बनता जिस तरह माई मॉम बनाती है ना. माशाल्लाह सबकी अम्मियों को इंशाल्लाह अल्लाह सलामत रखे, उन्होंने सेहत देवे, तंदुरुस्ती देवे. एनीथिंग टू ऐड मम? देखो दोस्तों आफ्टर कितनी मिनट मैम 5-10 मिनट बाद देखो माशाल्लाह किस तरह क्रिस्पी हो रहा है और ऊपर सरफेस तक राइज हो रहा है. और आपने ये नोटिस किया होगा माय मॉम इतना मिक्स नहीं कर रही, बस वो छोड़ दो, फिर आधे हाफ वे थ्रू आपने बस टर्न कर देने हैं. देखो माशाल्लाह आराम से बड़े प्यार से आपने टर्न ओवर करने हैं. What do you think, Mum? माशाल्लाह तुसी तो क्या ना वो बड़े नए से तुसी बनाया. अब चलो दही देखिए तो माशाल्लाह इतने मज़े का होता है. इसमें है कोरिएंडर लीव्स, जीरा, नमक, इसमें डालेंगे थोड़ा सा दूध. इन्हें करेंगे ग्राइंड. इन्हें हम पीस लो दोस्तों, पीस लो.
जी दोस्तों, सिंपल चटनी। अब ये इसमें ना योगर्ट में डाल देना है और ये टेस्टी डिलीशियस चटनी हो जाएगी। नमी तुसी की कर दो? मैं पकौड़े कर दूँ। अच्छा कट गए, कर दे। ओए होए माशाल्लाह, देखो तो सही दोस्तों, क्रिस्पी टेस्टी होममेड पकौड़े, बेटर देन टेकअवेज। आपका क्या ख्याल है मम? दैट्स बेटर देन टेकअवे या टेकअवे से बेहतर बनाते हैं? नॉट बेटर देन उसी तक कहना वा। ओरिजिनल स्टफ और ओरिजिनल, क्लीन, ऑर्गेनिक, फ्रेश एंड माशाल्लाह अपनी प्यारी सी मम्मियों के हाथ का बना हुआ फूड बेस्ट। इंशाल्लाह टेस्ट करूँगे। हम दूसरा पराग बना रहे हो तुसी? माशाल्लाह देखो माय मॉम स्किल। या अल्लाह मेरी अम्मी ने हर खुशी दी, हर परेशानी से बचाई। या अल्लाह मेरी अम्मी ने सेहत दी, तंदुरुस्ती दी, अम्मी दी हर दिल की ख्वाहिश पूरी करी। अम्मी दा फूड अम्मी दी। I'm so माशाल्लाह लकी मेरी मम्मा है एंड सम माय फ्रेंड्स जो अपनी मॉम को मिस करते हैं। एंड आई एम सो लकी दैट आई हैव इतनी माशाल्लाह लवली स्वीट हार्ट मम्मी अल्लाह ने मुझे दी है। माशाल्लाह इतनी बेस्ट मम्मा माशाल्लाह 5 वक्त नमाज पढ़ती है और इतनी मज़े की कुकिंग करती है। उसकी खाना तो बस मज़ा ही आता है, सब तो बेस्ट। व्हाट डू यू थिंक मम? अभी ना मक्खन लाई जा। सही गल है, मक्खन ला रही है क्योंकि मम्मी मेरे लिए फूड बना रही है। वैसे नहीं इतनी तरीफा मिलती है।